सभी को मैं अनिल सिंह और आपको आज ड्राई कफ जिसमें कि बलगम नहीं आता है, सूखी खांसी में क्या क्या दवाई दी जाती, क्यों होता और हमें किस प्रकार इसको रोकना है उसका आज आपको पूरा बताऊंगा। आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। ड्राई कफ मंच सूखी खांसी, इसमें जो होता है कि बलगम नहीं आता है। बलगम नहीं आता है इसमें यह होता है एलर्जी के कारण। दूसरा होता अगर हमारा नाक बंद हो जाए। तीसरा होता एसिडिटी के कारण हो सकता है। एसिड जो हमारा एसिड बनना वो ऊपर की ओर आ रही तब हो सकता है। और ड्राई कफ जो होता है जब व्यक्ति ठंडे वातावरण और गर्म वातावरण का टेम्परेचर जब उसका बिगड़ता है तब भी उसे ड्राई कफ हो सकता है। बॉडी का टेम्परेचर जब इनबैलेंस हो तब भी उसे ड्राई कफ हो सकता है। इसमें आप ड्राई ड्राई कफ के लिए कोई सिरप जैसे रेक्सकॉफ दे सकते हैं। एंटी एलर्जिक दवाइयाँ और जैसे नाक खोलने वाली दवाई इसमें आप दे सकते हैं। और एसिडिटी के लिए एंटासिड दे सकते हैं कोई भी।